দেখতে পেলাম এখন আজকে লেট করে। বাহ, এমনি রাইডে নাকি এমনি এমনি ঘুরছো? না না দাদা, সুপার বাইক দরকার। ওয়েট আছে ना, भालो वेट है। हाँ तो गाइस ZX ट्रेनर भैया ने मुझे बैठने के लिए दिया है। बाप रे कैसा वेट है पता नहीं ना। सीट हाइट কত? सीट हाइट কত? ও सीट हाइट দেখলে বাইকটা কিনতে পারছেন না তো মনে তো শর্ট। দাদা একটা আইডিয়ালে এমনি ইয়ে করবো, আইডিয়ালে জাস্ট একটা সাউন্ড ক্যাপচার। নিউট্রালে আছে না? না গিয়ারে করা আছে। तो अभी ZX ट्रेनर का आइडल RPM सुनाएंगे गाइस। जैसे एक बार থ্যাংক ইউ দাদা, কন্টেন্ট পেয়ে গেলাম একটা। ভালো চ্যানেলটা গ্রো করছে তো। তোর চ্যানেলের নাম কি তোর? আমার চ্যানেল বাইকার FC। বাইকার FC? বাইকার XC F F F হ্যাঁ ও FC ফুটবল ক্লাব FC। আচ্ছা আচ্ছা বাইকার FC কে সাবস্ক্রাইব করে দাও বন্ধুরা। থ্যাংক ইউ। ভালো ছেলে 1000 সাবস্ক্রাইব করে গেছে। তাহলে দেখো যে কোনো বাইক নিয়ে চাইলে ড্রিম ওর 1000 সাবস্ক্রাইব। অনেকেই ভাবে বাইক কিনবো তারপর ব্লগিং করবো না, এই বাইক নিয়ে 1000 সাবস্ক্রাইব করেছে। আর এটাতে আমি চাইবো যে 1 লাখ জন্য চলে যায়। একদম এরকম দাদাদের মতো যদি সাপোর্ট থাকে অবশ্যই যেতে পারবো। একদম একদম। আমার যত ভিউয়ার আছে আমি সবাইকে বলছি তোকে যারা সাপোর্ট করে, सब इसको सपोर्ट कर देना भाई। बहुत मेहनत लगता है ये बाइक लेकर राइड करता है। और अभी जब मैं उसको देखा था पहले ही बोला था में कि बेनिदी में उठा था ना उस टाइम पे। बेनिदी में पिक्चर दिया था ना बेनिदी 600 आई में। तो मैंने बोला था नहीं मतलब इसको मैं एक पिक्चर उठा ले मैं दे दूंगा। तो आज वो दिन आ गया। वो मेरे को देखा मैं उधर से जा रहा था तो गाइस मैं ऐसे हाई रोड पे क्रॉस कर रहा था तो देखते ही पहचान गया भैया खड़े थे। फेस दिखा दो एक बार। मैं तुरंत ऐसे घूम गया। देख लो भाई को। रिकॉर्डिंग হচ্ছে तो भैया से आज फाइनली मतलब मीटअप हो गया। तो भैया अभी ZX ट्रेनर को मतलब स्टार्ट करेंगे। साउंड सुना देते इसका भैया, थोड़ा स्टार्ट कीजिए। देख लो भाई साहब तो भैया भी जाएंगे, भैया का एक शॉट लेंगे। तो भैया चलिए हम आपका एक वीडियो बनाएंगे। ओके। और ये मेरा NS 125।
बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट बनाते हैं। मैं इनका वीडियो देखता हूँ, हर वीडियो में लाइक है मेरा भैया का। तो क्या साउंड है, नाइस। फुल सिस्टम एक्सट्री प्रोजेक्ट, बढ़िया। भैया के वीडियो में हमारे वीडियो में भैया आ रहे हैं, तो देख ही सकते हैं। तो यही है भैया का अच्छा बात है कि भैया का फोकस कोई वो नहीं है, मतलब हर एक सुपर बाइक वाले के पास मैंने देखा है तो होता है कुछ अलग का हीरो का, लेकिन भैया मतलब कुछ अलग ही लेवल का है, मतलब इतना अच्छा यूट्यूबर देखने को नहीं मिलता। देखे हो। चलो तो भैया को छोड़ दिया।